السلام علیکم تمام دیکھ رہے ہیں سننے والے، خوش آمدید۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ پارٹ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا کام جو ہے وہ کہاں تک ہو چکا مکمل۔ جی یہ ہم کا اب تک یہ ہم کر چکے ہیں کہ آخری ایئر پر بھی ہم یہ اس کی سپورٹ، یہ اس کے پیوٹس اور یہ میگنیفائنگ گلاس اور یہ بلیڈ جو ہم نے بڑے بلیڈ سے ہی جس کو کیا تھا کاپی، اور جی اور اب ہم نے کیا کرنا ہے۔ جی ایک تو یہ سب سے پہلے میں یہ کرنے لگا ہوں کہ ٹاپری میں آ کے اس کو رائٹ کلک نہیں بلکہ اس کو ہم چلتے ہیں ویو، اس کا میں بیک یہ جو امیج ہے وہ کرنے لگا ہوں آف، ویو پورٹ کا ویو پورٹ بیک گراؤنڈ، ویو پورٹ بیک گراؤنڈ آلٹ اس کی شارٹ کی ہے، یہاں پر ہوگا جی ڈسپلے بیک گراؤنڈ، اس کو کر دیں آف اور اس کو کر دیں اوکے۔ جی جی ہو گیا کلیئر۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ میں اس کو بنا لیتا ہوں گروپ اور اس کا نام رکھتا ہوں، نام کیا رکھنا ہے بس سمپل گروپ بنا لیں۔ یہ گروپ سلیکشن کے لیے ہمیں چاہیے کہ ان کو ہم نے الائن کرنا ہے اب فائنلی، اور اس کو کرتے ہیں کچن والا پارٹ اب ہم اس میں بنائیں گے، لیکن پہلے ہمیں یہ کرنا ہے کہ تمام جو ہماری لیئرز ہیں ماڈلنگ کی ان کو ہم نے فائنلائز کر کے تو پھر اس کے بعد کچن بنائیں گے، کیونکہ اس میں چین کا جو پورشن ہے وہ بنے گا، تو اس کے لیے ہمیں اس کی جو ہائٹ ہے وہ میکسیمم ہوگی تو ہم ایزیلی پھر اس کو ارینج کر لیں گے۔ اس کو کیا اوکے، جی یہ گروپ بن گیا۔ اور اب میں کیا کرتا ہوں کہ جو باقی لیئرز ہیں اس کی، اس میں ہمارے پاس جو تھی جی یہ سیزر والی کاک اسکرو والی، اس میں ہمارا یہ دیکھیں کہ یہ جو اس کا تھا پیوٹ کاک اسکرو کا یہ ہے اس کے مین پیوٹ سے بڑا، تو اس کو ہم نے کرنا ہے ایڈجسٹ۔ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں یہ والا کہاں سے، یہ اس پر کلک کیا لیفٹ پری ویو میں اور میکسیمائز۔ یہ دیکھیں گے جب ہم اس کو اس لیئر کے ساتھ رکھیں گے تو اب یہ الائنمنٹ جب کریں گے تو یہ پیس ہمیں کر کے ڈسٹرب، تو ہمیں یا تو اس کو کرنا ہے چھوٹا یا اس کو کرنا ہے بڑا۔ تو میں کیا کرتا ہوں کہ اس کو پری ویو ہم دیکھتے ہیں اس کا پرسپیکٹیو، اور اس کو ہم ایسے کرتے ہیں کہ یہ گروپ بن چکا ہے، اس کو میں کر دیتا ہوں تھوڑا سا اوپر اس طرح سے۔ اس میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ تھوڑا سا اس کو بڑا کر لیں، تھوڑا سا اس کو، اچھا یہ دونوں اس طرح سے ہیں، اس کو کیا کلک اور اس کو کیا کلک، اور یہ ہمارے پاس لگ ٹائم یونیفارم اسکیل۔ تو میرے خیال سے ایسے کرتے ہیں کہ سائڈ ویو میں ہی چلتے ہیں، لیکن پہلے یہ اس کو دیکھتے ہیں کہ اگر اس میں کچھ گنجائش ہے تو اس کو ہم کریں کچھ چھوٹا، لیکن یہ تو میرے خیال سے اس میں بھی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ چلو یہ سائڈ ویو سے دیکھ کے اس کو پھر کرتے ہیں ہم یہ ویو دوبارہ سے چینج ہو گیا تھا۔ جی اس کو کیا میکسیمائز، اس میں یہ دیکھیں کہ یہ جو ہے ہمارا کاک اسکرو والا، یہ ہے کاک اسکرو والا پیوٹ، کاک اسکرو ہمارا بڑا ہے اور اس کا پیوٹ جو ہے چھوٹا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو ہم چینج نہیں کر سکتے۔ اچھا لیکن اب یہ ہے کہ اس کی یہ بیس جو ہے یہ بڑی ہونی چاہیے، ظاہر ہے اس سے تبھی یہ ایزیلی موو کرے گا۔ تو اس کو کیا کرتے ہیں ہم اس پری ویو میں چلتے ہیں اور اس کو ہم اس کا یہ جو جوائنٹ ہے اس کو کر دیتے ہیں تھوڑا سا اوپر جہاں سے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں، اس کو کیا سلیکٹ اور ایف فور ایجز ہمیں نظر آنے لگ گئے۔ اور اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو سائڈ ویو سے یا ادھر سے دیکھ لیتے ہیں، اس کو میکسیمائز کریں، اس کو کریں سلیکٹ سلیکشن، یہ ہماری سلیکشن یہ، اور سوری اس کو ہم جائیں گے موڈیفائی میں، اور موڈیفائی میں جا کے اس میں ہم کرتے ہیں پولیگونس، ان کو کیا سلیکٹ، اس کو کر لیتے ہیں زوم ان۔ جی اور لیکن اگر ہم نے اس کو اوپر کیا تو یہ والا جو ہے یہ پہلے اس سے باہر ہے میرے خیال سے، یہ اس کا ہمارے پاس یہی حال ہے کہ ہم اس کا سائز جو ہے وہ تھوڑا بڑا کریں اس لیئر کا۔
बहरहाल इसको भी थोड़ा सा ऊंचा कर लेते हैं, है थोड़ी सी गुंजाइश मेरे पास, ताकि नीचे से हम इसका साइज़ थोड़ा सा, या नीचे से साइज़ हमने चेंज तो करना ही है, इसको रहने देते हैं ऐसे। चले मैं एक दफ़ा ट्राई कर लेता हूँ, शायद ये इस तरह से F3 इसको कर लेते हैं। ऐसे करते हैं कि ये विंडो और कंट्रोल इस तरह से, ये F3 जी उसको कर लिया विंडो सिलेक्शन, तो ईज़िली हमारा काम जो हो गया सिलेक्ट। ये जो दो पार्ट है इनको मैं अब कर लेता हूँ अनसेलेक्ट, और इसको क्या कंट्रोल से क्लिक, कंट्रोल की प्रेस रखी और इन पर क्लिक कर दिया। और अब हमने क्या करना है, इसको थोड़ा सा एक ये पार्ट इसका पॉलीगॉन, इस तरह से। और इसको अब हम क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा हमने करना है मूव इस तरह से। मैंने इधर से सिलेक्ट एंड मूव को किया सिलेक्ट, और ये है हमारा नो जी जी है जेड एक्सिस। तो इसको इस तरह से करें कि वो पॉलीगॉन जो है ऊपर वाला जो एज है उसका वो डिस्टर्ब ना हो, और वहाँ तक मैं इनको ले गया हूँ ऊपर। अच्छा जी, और अब हमने क्या करना है इसको, अब हमने ये करना है इसको कि इसको मैं करता हूँ एडिटेबल पॉली, मेन उसके लेवल पर आए, और इसको करते हैं जूम आउट और चलते हैं साइड व्यू में। ये फिर चेंज हो गया, ये इसको किया टॉप, इसको किया मैक्सिमाइज जी, इसको मैं करता हूँ जूम सिलेक्टेड रीजन जी, कुछ हमने इसको ऊपर किया। अभी ऊपर से इसका जो था ये शेप उसकी हो गई चेंज, तो ठीक है। थोड़ा सा इसको ऊपर से बड़ा करते हैं, थोड़ा सा नीचे से। वर्टेक्स हमने इसके सिलेक्ट करने हैं, तो मैंने चेंज करने हैं वर्टेक्स इस पिवट के। जैसे मैं ड्रैग करूँगा, ये देखें कि ये जो हमारा कॉक्स्क्रू है वो सिलेक्ट हो चुके हैं, तो कोई मसला नहीं। अब हम आते हैं कंट्रोल क्लिक पर्सपेक्टिव में, मैक्सिमाइज किया और इस तरह से जूम इन जी। इसका क्या तरीका कार है कि बताता हूँ, इसको ऑल्ट की प्रेस करें कीबोर्ड से, ये वाली जो ऑल्ट की है इसको प्रेस करें, और ऑल्ट की प्रेस करें और ये वर्टेक्स सिस्टम वर्टेक्स लेवल पर हूँ, ऑल्ट की प्रेस कीजिए। देखें जैसे मैं ऑल्ट की प्रेस करता हूँ, ये कर्सर के साथ माइनस का साइन आ जाता है। इससे क्या होगा कि वो वर्टिसेस जो सिलेक्शन में हैं वो अनसेलेक्ट हो जाएंगे, और जो सिलेक्शन में नहीं थे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस तरह से। और इसको F3 करके देख लेते हैं कि कुछ हमारे कॉक्स्क्रू वाले जो पार्ट है उसका पोर्शन उसमें से तो नहीं है, कुछ ये अभी भी सिलेक्टेड हैं, तो ऑल्ट की प्रेस की और इस तरह से मज़ीद इसको ज़मीन करके देख लें एक दफ़ा, ताकि जब हम उसको मूव करें उसकी बेस को उसके पिवट को, तो इसको कोई फ़र्क ना पड़े जी। अब सिर्फ नीचे वाले जो हैं वो सिलेक्शन में आ चुके हैं, ऐसे करते हैं इसको F3, और इसको करते हैं इस तरह से। और नीचे वाले पार्ट से भी हम वैसे इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन चलने वाले लोग हमारी सिलेक्शन हो चुकी है। इसको मैं यहाँ से ही मूव करके देखता हूँ कि कोई इसमें गड़बड़ तो नहीं। इसको किया मैक्सिमम साइड व्यू से, और इसको कर लेते हैं जूम इन इस तरह से, और इसको किया थोड़ा सा इस तरह बिल्कुल उसके पास रखें, क्योंकि साइज़ हमारा जो लेयर का है पहले ही हम कर चुके हैं चेंज। अंडू किया और ये रेडू जी। अब देख लेते हैं कि किसी और तरफ से उसको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, मेरे ख्याल से वो ठीक है। इसको इस तरह से ये ठीक है। अब मैं इसको करता हूँ दोबारा इधर आकर, इसको किया मैक्सिमाइज, और इसी तरह से हमने करना है इसको प्रोल पार्ट से भी बड़ा, तो ये वर्टेक्स लेवल पर, और ये सबसे ऊपर वाले ये तीन एजेस मैंने इस तरह से
उनको रेंज में लाया और सेलेक्ट किया, और अब हम जाएंगे इस पर्सपेक्टिव में और इनको करेंगे ऑल्ट की से अनसेलेक्ट, F3 करके वायर फ्रेम प्रीव्यू में, वायर फ्रेम व्यू में हम देख लेते हैं कि हमारी कोई एक्स्ट्रा चीज़ तो है जो इस लेवल पर सेलेक्ट तो नहीं है। ये देखें, ये वर्टिसेस सिलेक्शन में थे, ऑल्ट की प्रेस की और उसकी निशानी क्या है, देखें कर्सर के साथ माइनस के साथ आ चुका है जी ये सारा कुछ। और अब अगर मैं इसको सिलेक्शन टूल को सिर्फ सेलेक्ट करता हूँ तो आप देखें कि जो हमारा ये F3 मैंने ऑफ किया, ये जो है सिलेक्शन टूल को सेलेक्ट एंड मूव को जब करता हूँ क्लिक उस बटन को, तो ऑटोमेटिक हमारा जो था ये क्या कहते एक्सिस वाला जो हमारा साइन है जहाँ से हम इसको कंट्रोल करते हैं, वो देखें कि अब इस सिलेक्शन के मुझे नज़र आ रहा है कि ये सेंटर में, अगर ये दस सिलेक्शन अगर लोड होती तो ज़ाहिर है ये यहाँ पर ना होता, ये यहाँ पर कहीं उनके सेंटर में होता। ठीक हो गया जी, अब हम चलते हैं साइड कंट्रोल क्लिक किया साइड वाले विंडो में लेफ्ट प्रीव्यू में और सेलेक्ट एंड मूव, और इसको हम ले जाते हैं उसकी मैक्सिमम हाइट से थोड़ा सा ऊपर। ठीक हो गया, और इसको हम यहाँ से भी देख लेते हैं, इसको किया मैक्सिमाइज और इस तरह से जी ठीक हो गया। और अब हमने क्या करना है कि अब हमने ये करना है कि जो इसके पिवट हैं जी उनको भी हम कर लेते हैं चेंज इस तरह से, डिटेबल पोलिंग मेन लेवल पर गए ताकि हम इस सारे जो लेयर है इसको सिलेक्शन में ला सकें जी इस तरह से। और इसमें यह है कि अगर तो ये मिरर है तो एक को चेंज करके हम उसकी कॉपी कर लेंगे, नहीं ये अलग अलग हैं, तो ऐसे करते हैं कि इनको अलग अलग हम सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको किया सेलेक्ट और कंट्रोल की से इसको, और ये सेलेक्ट एंड यूनिफॉर्म स्केल, और अब चलते हैं हम कंट्रोल क्लिक किया साइड वाली लेफ्ट वाली विंडो में लेफ्ट प्रीव्यू वाली, और इसको पहले तो हम सेलेक्ट एंड मूव से मैं इनको ले गया था, ये हैं किधर ये हैं, इसको किया अंडू, अच्छा जी नीचे से बिल्कुल सही है, तो इसको हम सेलेक्ट एंड मूव दोनों तरफ कर रहे हैं, मैं इसको करता हूँ अंडू और इसको मैं जूम इन कर लेता हूँ इस तरह से कर लें, या इसका पिवट जो नीचे मूव कर लें, चलो मैं यहाँ पर इसी तरह से कर लेता हूँ, इस तरह चेंज किया और इसको इस तरह से थोड़ा सा और बड़ा करना है इसको, और ठीक हो गया ये लेयर हमारी जो है बाकी लेयर्स के नीचे थोड़ी सी बड़ी होगी। ठीक हो गया, और अब इसमें क्या है इसको हम देख लेते हैं यहाँ से, यहीं से देख लें इसको, और इसमें है हमारे पास कैंची, ये क्या है, ये तो मेरे ख्याल इस लेयर की सपोर्ट है जी ये, और ये कैंची, तो इसको हम उसे करते हैं कि इसको मैं यहाँ से कर लेता हूँ मैक्सिमाइज, कैंची मेरी बिल्कुल तैयार है, तो इसको हम ऐसे करते हैं कैंची को इस सारे को, इसको रोटेट हम कर रहे थे इसके गिर्द, ये तो है ठीक, और इसको हम रोटेट कर रहे थे जी ये गलत, इसको मैं इस सारे को ये करना, हमने इसको क्रॉसिंग और इस सारे को सेलेक्ट किया, और इसको हम करेंगे सेलेक्ट एंड लिंक और इसके साथ, और अब इसको करेंगे रोटेट इसको, ठीक हो गया जी, इसको भी हम करते हैं थोड़ा सा इसको इसके हिसाब से, और इसको हमने क्या करना है कि इसको करना है हमने मैक्सिमाइज करके देख लेता हूँ, ये ग्रुप नहीं बना हुआ तो ऐसे करते हैं, इस सर को किया सेलेक्ट और ये सेलेक्ट एंड मूव और कंट्रोल क्लिक और मैक्सिमाइज जी, इसको हम क्योंकि हमारे पास जगह है तो थोड़ा सा कैंची को हम इस तरह से कर लेते हैं बड़ा, और
थोड़ा सा उसको किया सेंटर में, और इसको हमने करना है इस तरह से, यहाँ पर क्लिक किया, इसको किया मैक्सिमाइज, और इसको हम ये करते हैं कि ठीक हो गया इस तरह से। इसको अब हमने क्या करना है, इसको हमने ये करना है कि यहाँ से मैं देख रहा हूँ कि इसकी जो है शेप थोड़ी सी, इसको टॉप व्यू से चेक करते हैं इस तरह से, ये इस तरह से। तो इसको करते हैं वर्टेक्स, और इसके मज़ीद अंदर, यहाँ से गोल हो रहा था तो मज़ीद उसके अंदर कर दिया। अच्छा जी, ये अभी भी उसी फॉर्म में है, इसको हम राइट क्लिक और कोलैप्स ऑल, इसको किया यस, एडिटेबल फॉली, ठीक हो गया। और अब हमने क्या करना है, इसको ये हमारा हो गया था इस तरह से, और ये स्पोर्ट जो है, और ये वाली स्पोर्ट हम कर चुके हैं इस तरह से, और इसको इसको भी साइज चेंज कर लेते हैं साइड व्यू से जी। इसको हम करते हैं कि ये इसको अभी पहले नीचे है, तो मैं इसको यहाँ पर रख कर, और जी सेलेक्ट एंड यूनिफॉर्म स्केल, और ये हमारा ये साइड वाला, और ये तो है इसकी स्पोर्ट। जी ये वाली ये आप इसमें यहाँ से देख लेते हैं, को बल्कि यहाँ से देखते हैं किन की ऊंचाई मुझे लग रहा है कि वो ठीक नहीं हुई। इसको हम ये है और ये, इसको मेरे ख्याल से इनकी अलाइनमेंट डिस्टर्ब है, वरना ये साइज इनका जो है वो ठीक है। तो इसको ऐसे करते हैं, इसको थोड़ा नीचे किया और ऑल्ट ए शॉर्ट किया, इसकी अलाइनमेंट की और ऑल्ट प्रेस किया कर्सर के साथ, ये देखिए कर्सर का साइन चेंज हो गया। यहाँ पर करेंगे क्लिक, और इसको हमने एक्सिस जो है सिर्फ एक चेंज करने हैं, सबको किया ऑफ, सेंटर टू सेंटर, और वाई एक्सिस, और इसको किया ओके जी। अब वो दोनों बिल्कुल एक ही सीध में आ चुके हैं ठीक। और इसको अब हम क्या करते हैं, दोनों को सेलेक्ट करके, और ये जो हमारा इस तरह से, और थोड़ा सा इसको मज़ीद बड़ा, इससे बड़ा कॉर्कस्क्रू से। और ये क्या है, इसको भी देख लेते हैं, ये है हमारा ये लाइन किया हमने, और इसको और इसको और इसको, हाँ जी इन दोनों का हम कर चुके हैं लाइन। ये थोड़ा सा साइड से ये बाहर है, इसको बाहर नहीं होना चाहिए, इसको भी मैं यहाँ से देख के इसे करते हैं कि इसको हम वर्टेक्स लेवल पर चलते हैं, और इसको इस तरह से, और इसको भी इस तरह से ठीक, ये और ये एडिटेबल पॉली और एडिटेबल पॉली ठीक है। अच्छा इस तरह से, अच्छा उसका ये है कि अजीज ऐड नहीं है, तो वो उसका साइज चेंज हो रहा है, वरना दोनों का साइज सेम है, ठीक हो गया। अच्छा अब हमने क्या करना है कि इसको जब हम करते हैं इस तरह से, ये जब फाइनल होगा इसको सारे लेयर्स के साथ देख लेंगे, शेप चेंज करने की ज़रूरत होगी तो वहाँ पर कर लेंगे। और अब हमने इसको क्या करना है, इसकी जो ये वाली बेस है, इसको भी मैं करता हूँ यहाँ से साइड से ऊपर, यहीं से देख लेते हैं, इसको ऑल्ट ए इसके साथ
नहीं, ये कार्बन जेड होगा जी, जेड एक्सिस, इसको किया ओके। और ये और ये की अलाइनमेंट, ये ऑल्ट, ये ओके, ये ऑल्ट, ये जेड एक्सिस था ओके। और इसको भी ऑल्ट ए, इसके ओके, ठीक हो गया। पर्सपेक्टिव में वो जेड एक्सिस बन रहा था जी, यहाँ पर ये देख रहे सारा कुछ हमारा ठीक हो गया इस तरह से जी। और अब हमने क्या करना है, इसका भी मैं बना लेता हूँ ग्रुप, इसको किया सिलेक्ट और ग्रुप, और ये मेरा ग्रुप, इसको किया ओके। नाम रख रहा हूँ तो रख लें, लेकिन चूँकि मैं ये सिर्फ ग्रुप बना रहा हूँ कि उनको अलाइनमेंट के लिए, तो इसलिए मैं उनके नाम नहीं रख रहा। इसको मैं करता हूँ मैक्सिमाइज जी। ये हमारी इस तरह से सारी आ गई शेप्स, ये वाले बल्कि चलते हैं साइड व्यू में ही चलते हैं और लेफ्ट व्यू में इस तरह से। और अब चलते हैं ऑन करने दूसरी लेयर, ये है हमारी सॉलिड लेयर, कहाँ गई ये, जी ये है हमारी लेयर ये वाली यारी वाली लेयर सबसे नीचे। और इसको भी हम कर लेते हैं, अब ग्रुप बना लेते हैं इसका भी, ये हो गई। और इसके अलावा हमारे पास क्या है, सीजर सा, और ये नन है, ये क्या है टॉप लेयर है इसकी, और इसको भी करते हैं ऑन। और मैग्नीफाइंग ग्लास पहले से ही है, और ये है बॉटल ओपनर वाली, और ब्लेड बैग एक ही जगह पर है, तो इनको लेदा लेदा हम उसकी तरह से कर लेते हैं सिलेक्ट। ये ग्रुप हमारा बना हुआ है, इसको किया थोड़ा सा ऊपर, और ये है हमारी गॉल्बन, इसका टॉप पार्ट पर्सपेक्टिव से देख लेते हैं ये हमें अपना ही चाहिए। इसको मैं कर देता हूँ, इसको कर देता हूँ और लेयर पर चलते हैं, और एड सिलेक्शन टू करंट लेयर, वहाँ पर चला गया। और अब चलते हैं मैग्नीफाइंग ग्लास वाली लेयर, यहाँ पर सारा कुछ हमने किया हुआ ओपन जी। ये वाली लेयर ये तो वहाँ हमारी आ चुकी है यहाँ पर, ये हमारा जो था इसका टॉप और बॉटम जो हमने कॉपी करना है वो भी आ गया। और इसमें हमें क्या चाहिए, और इसमें हमें चाहिए जो थी हमारी बॉटल ओपनर, और ये बिग ब्लेड वाली जी आ गई, बिग ब्लेड ये है, सॉरी इसको इसको करते हैं मैक्सिमाइज जी। ये हमारा आगे पार्ट, इस तरह से। और ये थी हमारी लेयर, सारी हो गई पूरी। अच्छा जी, अब हमने इनको करना है लाइन, पहले इसको कर लेते हैं मिरर। और इसका तरीका है कॉपी करके रोटेट कर लें, या हमारे पास यहाँ ऑप्शन है एक मिरर की, इसको करें लेफ्ट क्लिक से, जहाँ पर ये देखें खाली जगह हो ज़रा थोड़ी सी, तो वहाँ पर ये हम कर्सर हमारा हैंड टूल में कन्वर्ट हो जाता है यानी पैनिंग, और इसको किया लेफ्ट ड्रैग, और ये हमारे पास मिरर। और यह हमने करना है इसको कॉपी, ये कॉपी, और एक्सिस उसके होंगे ये वो एक्सिस बन रहे हैं, इसको किया ओके। और इसको लेके आए इस तरह से नीचे, और इसको हम ले आते हैं, ये जेड एक्सिस था इसका जी, यहाँ पर किया राइट क्लिक और वो बिल्कुल ज़ीरो पर चला गया, ठीक। और अब हमने क्या करना है,
इन सब को करना है अलाइन जी। इसको सेलेक्ट किया ऑल्ट इसके जी। अब अलाइनमेंट किस तरह से करनी है कि ये जहाँ से एंड हो रहा है इसका वहाँ से इसका स्टार्ट सॉरी तो क्या करेंगे इसका मिनिमम उसका मैक्सिमम और पोजीशन हो गई वाई, यहाँ से चेक कर लेंगे। टेंशन इसके लेने की ज़रूरत नहीं है, देख लें जो उनसे भी सबको पहले ऑफ करें बाद में देखें कि इससे अलाइनमेंट हो रही है तो उसको फिर ऑन कर लें। इसको किया ओके। अब इसको ऑल्ट इसके ठीक हो गया, इसको ओके किया। बाद में उनके अलाइनमेंट्स मज़ीद हम चेंज कर लेते हैं अगर ज़रूरत हो तो सॉरी। इस पर क्लिक किया ऑल्ट और इस पर इसको किया कैंसिल, ये ग्रुप नहीं बना हुआ था इसको ग्रुप बनाया। इसको किया ओके, इसको ऑल्ट इस ब्लू लेयर के साथ ओके, ये सिलेक्ट ऑल्ट ये वाली ओके, ये लेयर ऑल्ट इसके ये वाली ओके, ये ऑल्ट इसके साथ ओके, और ये ऑल्ट इसके साथ ओके। और अब हम चलते हैं इधर अपने पर्सपेक्टिव व्यू में जी। ये हमारा काम और ये हुआ इस तरह से लेयर्स हमारी एडजस्ट ठीक हो गया। ये कुछ गड़बड़ है इसको ये बार यहाँ पर कुछ इस तरह से मैं इसको अभी देखता हूँ क्या है ये, क्या है ये चाकू। अच्छा जी इसकी अलाइनमेंट में कुछ गड़बड़ है, ये जो है ये थोड़ा सा ये इधर होगा इधर इसने आना है इसके साथ ये। इसको हम ऐसे करते हैं कि इसको इसको इसके सॉरी इसको ऑल्ट इसके ये हो गया इसका जेड एक्सिस जी, जेड एक्सिस ना इसको सेंटर टू सेंटर करना है और वाई और जी नहीं वाई नहीं करना इसको इसको हम देखते हैं इसको कैंसिल किया इसको टॉप व्यू से देखते हैं यहाँ से ये ब्लू ये ब्लू और ये ग्रीन इसको ऑल्ट इसके साथ तो ये ये गार्बन जेड पोजिशन नहीं है क्योंकि टॉप व्यू से दोनों एक्स और वाई वो मूव कर रही हैं और टॉप से इसको मूव नहीं करना चाहिए सिर्फ ऊपर नीचे होना चाहिए यानी टॉप की तरफ और बॉटम की तरफ तो वो मूवमेंट टॉप से नज़र नहीं आएगी लिहाजा मेरे ख्याल से यही है। इसको ओके करते हैं और चलते हैं पर्सपेक्टिव में और वहाँ पर इसको देख लेते हैं ये नहीं वो अलाइनमेंट इसको करते हैं अंडू इस तरह से इसको मैं करता हूँ जी। मेरे ख्याल से इसकी गड़बड़ है इसके पिवट पॉइंट की इसका पिवट है यहाँ पर इसके पिवट कर लेते हैं चेंज ताकि हमारा मसला जो है वो हो जाए हल। ये उसी साइज का है जी तो इसको ऑल्ट ऑल्ट इसके साथ जी इसका पिवट टू पिवट देख लें नहीं उसका पिवट नीचे उसका पिवट ऊपर तो सेंटर टू सेंटर कर लेते हैं या इसका मिनिमम और उसका मैक्सिमम इसको किया ओके ओके गलत हो गया उसका हमने लेना था मैक्सिमम और उसका मिनिमम
ऑल्ट इसके साथ, इसका मैक्सिमम और इसका मिनिमम, नहीं वो बिल्कुल वहाँ पर आ गया, सेंटर टू सेंटर किया और इसको करते हैं ओके और जी अब ये ठीक हो गया। और अब हमने क्या करना है कि सॉरी अंडू हो गया, यहाँ से मैंने क्या करना था इसको जी पिक टूल इन सब गया सिलेक्ट और ये ग्रुप और ये ग्रुप और ओके। और अब इसको मैं करता हूँ ऑल्ट ए, ऐसे करते हैं इस सारे का बना लेते हैं ग्रुप ग्रुप और ऑल्ट ए और इसके साथ मिनिमम उसका मैक्सिमम और पोजीशन कौन सी थी जेड एक्सिस, इसको किया ओके। ये वाला ग्रुप मैं कर लेता हूँ अन ग्रुप ताकि बाद में मुझे कन्फ्यूजन ना हो कि ये क्या गड़बड़ हो रही है जी। इस तरह से ज़रा ज़रा सी बात पे जब हम अटक जाते हैं तो परेशान होने के बजाय उसको गोहल ढूँढें और उसको सेट करने की कोशिश करें। ठीक हो गया जी, ये हमारा जो था काम इस तरह से जी, थोड़ी सी इसमें मुझे यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस लग रही है और इसको भी हम करते हैं नेक्स्ट पार्ट में चलता रिकवर, फिर मिलते हैं।